ये देखिए, ये ओनिडा का वॉशिंग मशीन है। इसका प्रॉब्लम जो है साउंड का है। मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ। वॉश मोटर चालू करने के बाद देखिए मोटर का साउंड है। इसका पीछे का पार्ट खोल लिया है। आवाज़ जो है मोटर का है, मोटर से आवाज़ आ रहा है। इस टाइप का आवाज़ है। मोटर पकड़ ले रहा है। इसमें मोटर का प्रॉब्लम है। इसका मोटर चेंज करके देखते हैं अपन। इसका मोटर चेंज करने के लिए वॉशिंग मशीन को पूरा पलटना पड़ेगा। अब देखिएगा, देखिए पूरा वॉशिंग मशीन को पूरे वॉशिंग मशीन को ऐसे पलट कर यहाँ पे स्क्रू दिए हुए हैं। ये दिखाता हूँ आपको, ये स्क्रू ये है, ये है, ये है, ये है। यहाँ चारों तरफ से स्क्रू लगे होंगे। ये नीचे में यहाँ पर, तो खोल के देखते हैं। निकालता हूँ स्क्रू। ये देखो दोस्तों, इसका नट पूरा मैंने रिमूव कर दिया है, चारों तरफ से निकाल दिया है। इसको बाहर निकालने से पहले ये आउटलेट का इसे निकालना पड़ेगा आपको। इसको रिमूव करना पड़ेगा। उसके बाद स्पिन मोटर का जो स्पिन मोटर लगा है, यहाँ पे 10 नंबर का पाना से दोनों नट को बाहर निकालना पड़ेगा। निकाल के फिर मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो दोस्तों, इसके आउटलेट के पाइप को पहले अंदर पूरा घुसा लोगे, उसके बाद ये इस तरीके से बाहर आ जाएगा। इस तरीके से आप इसे बाहर निकाल लोगे। देखो दोस्तों, इस तरीके से पीछे की बॉडी को पूरा आपको निकालना पड़ेगा। ये मोटर है, मोटर के 1, 2 और ये 3 पेच को अपन को स्क्रू ड्राइवर के थ्रू निकालना पड़ेगा। मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए,
देखिए यहाँ पे ये जंग खा गया है, इसको मैं निकाल करके आपको दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों, ये तीनों नट मैंने निकाल लिया है तीनों तरफ। अब यहाँ से इसको, ये वायर है, इस वायर को आपको काट के अलग करना पड़ेगा। अगर प्रोफेशनल टेक्नीशियन है तो उसको कलर कोड की ज़रूरत नहीं है, वो तो कर लेंगे, लेकिन जो नए बंदे हैं उनको इस वायर को देखना पड़ेगा कौन सा स्टार्टिंग है, कौन सा रनिंग है और कौन सा कॉमन है। वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कौन सा कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग। देखिए ये नया मोटर है, दूसरा सेकंड हैंड मोटर। इसको लगाने का तरीका ऐसा है, इसको तीनों खांचे में बैठाना पड़ेगा। ये थोड़ा ढीला नहीं होगी भैया? देखिए हो गया कंप्लीट, और इसको एज इट इज वैसे फिट कर देना है। देखिए इसमें लग गया है ये मोटर, ये देख सकते हैं, ये कॉमन है, ये रनिंग स्टार्टिंग। वाश मोटर में रनिंग स्टार्टिंग का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है, कहीं भी लगा सकते हैं, ये दोनों तरफ घूमता है। इसका ये जो है कॉमन वायर है, कॉमन को कॉमन में लगाना पड़ेगा। ये देखिए ये वायर लग गया है, ये कॉमन है, और इसका रनिंग और स्टार्टिंग, इसमें सप्लाई दोनों तरफ आता है। कुछ सेकंड के लिए इसमें आएगा और कुछ सेकंड के लिए इसमें। ये देखो दोस्तों, ये चालू हो गया है। इसका सप्लाई को फिर से मैं एक बार बता देता हूँ। ये जो है पीला वाला कॉमन है, लाल वाला रनिंग और ब्लैक स्टार्टिंग। इसको सप्लाई कहीं भी लगा सकते हैं क्योंकि ये दोनों तरफ घूमता है। कुछ सेकंड के लिए टाइमर के थ्रू इसमें सप्लाई आएगा रेड में, और कुछ सेकंड के लिए ब्लैक में। ये देखो दोस्तों, अभी ये सही चल रहा है। ये देखो दोस्तों, पूरे वायर को एक जगह इकट्ठा करना होगा आपको। ये अच्छे तरीके से टेपिंग कर करके प्लास्टिक के जिल्ले में इसको बांध करके अच्छे से एक जगह इसको शिफ्ट करना होगा। उसके बाद ये आउटलेट का अक्सर इसका वायर लगाना भूल जाते हैं, इसे भी आप बंद करने से पहले लगा लीजिएगा। ये देखिए दोनों चालू है, आवाज़ भी चालू है। और इसका ड्रेन, काम कर रहे हैं।